मचा देंगे। यहाँ से भी व्यू देखो गाइस, व्यू देखो पूरा। ये व्लॉग मेरा ना आए तो माफी चाहूंगा मैं। पानी देखो गाइस, पानी देखो, बहुत खतरनाक पानी। अबे चलाने दे दे हरिओम। आज खत्म पूरा, फिर आग जलाएंगे। देखो हमारा गेम। पहले तो मार दे। गाड़ी में थोड़ा सा कुछ दिक्कत हो गया है, गलती से हम गाली दे दे भाई, सॉरी। सब्सक्राइब कर देना भाई। तो भाई सभी को जय श्री राम एंड वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। एंड आज का व्लॉग मैं आपको स्टार्टिंग में ही दिखाता हूँ एक चीज। देखो, राम राम बोल, पहले राम राम बोल एक बार अच्छे से, जोर से। राम राम बोल। हाँ ले खाना बना ले, तू खाना बना ले। खाना में क्या बना रही है, क्या बना रही है खाना में, बता दे, इधर बता दे। खाना में क्या है, क्या है? अंडा भात है। अंडा खाती है तू? अंडा भात बना रही है गाइस। आज का व्लॉग आप ऐसा मतलब मेरे व्लॉग में कभी नहीं देखे होगे, बहुत ही अलग व्लॉग है ये। आज हम जा रहे हैं कार में घूमने के लिए जिम। उसका मैं फुल व्लॉग बनाऊंगा एंड बहुत स्पीड गाड़ी चलने वाला है। पहला बार निकले हम दोस्ती यारी में घूमने के लिए कार में, वो भी आनंद भी है। आनंद है बोल दी थे। देखिए तो मेरा गेम का मजा ही है। दीपू ड्राइवर और तू दोस्ती मतलब दोस्ती टाइप में जाने में कार में वो भी ज्यादा मजा है, मस्त मजा है। आज पहला बार हम लोग 1 2 3 4 5 6 7 जन जा रहे हैं। 7 सीटर गाड़ी है, 7 जन ही जा रहे हैं हम। और रूल को अच्छे से फॉलो कर रहे हैं। ये व्लॉग मेरा ना आए तो माफी चाहूंगा मैं, ये बिकॉज ड्राइवर बहुत हैवी है। स्कूल से प्यार करो। चला नहीं हो रहा। 5 मिनट भी नहीं हुआ हमारा निकले हुए एंड हमारा हो गया पहला ब्रेक। करना नहीं कर कुछ खाने के लिए, इसीलिए हम लिए हैं अभी पहला ब्रेक। हम तो तेल का मचा देंगे। जो देख क्या हो रहा है देख। आज खत्म पूरा, खत्म। देखो हमारा गेम कॉमेडी वीडियो दिखाओ। हेलो बोलो। यहाँ से भी व्यू देखो गाइस, व्यू देखो पूरा। पहला बार हम निकले फ्रेंड्स ट्रिप में दोस्तों के साथ। फ्रेंड्स भी है यहाँ पे। चीटिंग एक बार पानी देखो गाइस, पानी देखो, बहुत खतरनाक पानी आ गया। जब अगले बार आए थे उससे भी ज्यादा। वो जो नाव देख, नाव आज है नवंबर 15 एंड आज से क्या नवंबर स्टार्ट होने से ही पिकनिक भी स्टार्ट हो गया था हमारे यहाँ कांसवाल डैम में। तो अभी भी पिकनिक हो रहा है, दिख नहीं रहा होगा, बहुत दूर में है वहाँ साइड। लेकिन अगर उतरा मैं नीचे गाड़ी से और अगर दिखाने का मौका हुआ तो दिखाऊंगा मैं जरूर आपको। पानी तो बहुत खतरनाक भर गया है, बहुत खतरनाक। अरे सुनो। गाड़ी में थोड़ा सा कुछ दिक्कत हो गया है। अभी तक तो बहुत मजा आ रहा है गाइस, यहाँ पे बहुत मजा आ रहा है। फ्रेंड्सों को देखो व्लॉग बना रहे हो अभी। घूमने के बाद अभी हम फिर से जा रहे हैं, घुंगड़ रोड होके जाएंगे। अभी फिर से तबाही मचाएंगे। अभी चलाने दे रहे हरिओम। इसको उधर अब जिसको बैठना बैठो, तो चल बे यार। खतरनाक ट्रैफिक हो रहा है गाइस। पकड़ उकड़ के बैठे हैं गाइस हम लोग। कब से कहा जाए पता नहीं चलेगा। यहाँ ही तो कॉलोनी है, बाकी तो देख यहाँ पर लिखे रहेगा आई लव का। स्पीड चेक करो गाइस, स्पीड।
हाईवे में चला रहे हैं हम इतना स्पीड में हाईवे। पूरा सेफ्टी के साथ बैठे हैं, पकड़ उकड़ के सब अच्छे से। अब क्या हो जाए, सब चीज 120। गाड़ी इतना भयंकर चल रहा है गाइस, सबको अभी जो सबको नहीं मतलब 3-4 जन को उल्टी उल्टी लग रहा है। मेरे को तो लग रहा है, आनंद को भी लग रहा है। आनंद आगे बैठा हुआ है, अब उतना हल्ला नहीं मचा रहा बिकॉज उल्टी उल्टी से दिमाग भी अच्छा नहीं लगता है। प्रियांशु को भी हल्का हल्का लग रहा है। स्टार्ट हुआ। उल्टी जब होता है ना, उल्टी से दिमाग खराब टाइप लगता है, और जब निकल जाता है तब तो फ्रेश महसूस होता है। 20 minutes later. तो भाई फाइनली हम सेफली घर पहुंच चुके हैं। एंड उल्टी हुआ मुझे थोड़ा थोड़ा, दिखाया तो नहीं, उसका ही व्लॉग थोड़ी बनाता मैं। एंड अभी हम वैसे तो खा रहे हैं खिचड़ी, और वो सब होने के बाद खिचड़ी खाना ही ज़्यादा बेटर होगा, इसीलिए हम खिचड़ी खा ले रहे हैं अभी, और फिर ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। 5 hours later. तो भाई शाम हो चुका है एंड प्रियांशु भी आ गया, अभी जाते हैं घूमने। हाँ इधर आ। ये कौन है, कौन है, ये कौन है, हैं कौन है? दांतु नहीं, प्रियांशु भाई बोलते, भाई। आ आज के दिन को मिला के 5वां दिन ये चल रहा है, जिसमें मैं रोज के रोज रात को सोच रहा हूँ कि आज जाके मैं आग लगाऊंगा और थोड़ा सा सेकूंगा। हर दिन जब हम घूमने आते तब हम हमेशा सोचते हैं, लेकिन घर जाते जाते कंबल के अंदर एडिटिंग करने लग जाते हैं, फिर भूल जाते हैं, बात खत्म, रात खत्म, फिर होता है दूसरा दिन भी हम यही सोचते हैं लेकिन कभी पूरा नहीं कर पाते। देखते हैं, आज हो पाए तो जरूर करेंगे, जरूर। 5 मिनट में हम करने वाले हैं, आग जलाने वाले हैं, आग। अभी सब सामान इकट्ठा, बे जला बे, लाइट मेरे को दिखना है। हाँ सामान इकट्ठा करेंगे एंड फिर आग जलाएंगे। 5 दिन से सोच रहे हैं वो, आज का फाइनली हम कंप्लीट किए। बहुत मजा आता है इसमें, अभी देखना सब आएगा और सबके साथ जब बैठेंगे तब मजा आएगा। आ गया एकदम दिखेगा। दिखा। यहाँ पर ही अड्डा बनेगा, हम बनाने ही वाले थे आज उसे भी। तुम लोग नहीं भी जलाता तो हम आज जलाते। पहले तो मार दे धुआं, लेकिन मुंह में पड़ रहा है पूरा। वीडियो पे वीडियो जो खोजे थे मोबाइल ला बनेगा था। आवे धुआं निकल रहा है इधर से। आग तो हमने जला लिया, लेकिन साथ में रहने वाला कोई नहीं है। प्रियांशु गया है आनंद के साथ मार्केट, कुछ काम था उसको। प्रियांशु, हम, आनंद और बस 2 जन एक्स्ट्रा हैं, वो गए हैं लकड़ी लेने। आग खत्म होने वाला है ना, इसीलिए आग तो जला लिए हम। और सेकने में बहुत मज़ा आता है इसे, ठंड के दिन में गर्म लगता है ना, जब इसको सेकने के बाद मज़ा बहुत आता है। ये गया था लकड़ी लाने, क्या ला रहा है पता नहीं। क्या है ये? गोल गोल वाला लकड़ी दिखा, डाल दे, लंबा देर तक जलेगा। हाँ 3 रख दे, कल आनंद लोग पूछेगा कहाँ लाने नहीं गए तो दिखा देना इसी को। पेड़ में छुपा दे, पेड़ में। और 1-2 दिन में गाइस हम बैडमिंटन भी खेलने वाले हैं, तो उसका भी व्लॉग बनाएंगे हम, तो देखना मत भूलना उसको भी। बैडमिंटन खेलते हैं जब हम, तो उसमें भी बहुत मज़ा आता है। बहुत मज़ा आता है बैडमिंटन जब हम अपना स्कोर दिखाएंगे, मतलब हम, प्रियांशु, आनंद, रोशन भी आ रहा है मेरा भाई, तो वो भी जब खेलेगा तो बहुत मज़ा आएगा। आप देखना बैडमिंटन का भी ब्लॉग अच्छे से बनाएंगे, अच्छे से। धुआं देखो गाइस, धुआं देखो, ये लोग भी आ गए हैं। कितना टाइम लगा दिया अभी, लेट हो गया। धुआं देखो, आग नहीं जल रहा, बस धुआं जल रहा है। अब जो है हमारे यहाँ लग रहा है कि अब आग ही ताप रहे हैं, बिकॉज हम अकेले थे तभी, लेकिन अब हम अकेले नहीं है, अब हैं ये लोग सब। प्रियांशु भी है, आनंद भी है। हम इस वाले व्लॉग को हम यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब एंड सब्सक्राइब जरूर कर लो, बिकॉज गलती से हम गाली दे दे भाई, सॉरी, सब्सक्राइब कर देना भाई मेरा तरफ से एक तो। हाँ फिर हंस तू। एंड दैट्स ऑल फॉर टुडे गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग। कल मिलेंगे बहुत ही जल्द अच्छी तरीके से।